منفرد لب و لہجے اور پروقار شخصیت کے مالک اداکار اظہار قاضی 80 کی دہائی کے وسط میں پی ٹی وی کے ایک ڈرامہ سیریل انا سے راتوں رات اسٹارڈم سے روشناس ہونے والے اداکار اظہار قاضی نے کبھی تصور بھی نہ کیا تھا کہ وہ پاکستان کا اتنا بڑا ستارہ بن کر ابھریں گے کہ لوگ انہیں پاکستانی امیتابھ بچن سے تشبیہ دیں گے۔ یہ سیریل کرنے سے قبل وہ پاکستان اسٹیل مل میں ملازمت کر رہے تھے، جہاں ایک سالانہ فنکشن میں شوقیہ اداکاری کرتے ہوئے معروف ڈرامہ نگار فاطمہ ثریا بجیا نے انہیں ٹی وی ڈراموں میں کام کرنے کا مشورہ دیا، اور پھر وہ ڈراموں سے فلم کے سپر سٹار بن گئے۔ یہ سب کچھ تم نے بہت دیر کے بعد بتایا ماں، میرے باپ کی خاطر میری نظروں کے سامنے رہے اور میں انہیں پہچان نہ سکا، کیوں چھپایا سب کچھ تم نے مجھ سے؟ کیوں نے اتنا سا جینے کا موقع دیا؟ چوری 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 ڈاکہ زنی اور ایسے کئی مقدمات میں سزا بھگت کر آئے، قانوناً تمہیں آتے ہی اپنی اطلاع تھانے میں درج کرانی تھی۔ تمہارا کام ختم ہو گیا ایجنٹ ستین، اب میرا کام شروع ہوگا۔ ٹھیک ہے، میں تیری اس خواہش کا احترام کرنا پنکی۔ آئی ایم ریئلی سو تھینکفل ٹو یو سلیم۔ ان تو 5 منٹ لیٹ ہو گیا۔ کی مطلب؟ میں تینوں پہ نہ لے جانا ہی ہاں۔ پنکی پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ می، میں جرم دی دنیا دے بیداش بادشاہ دا انٹرویو کرنا ہے۔ میں آئی ڈونٹ کیئر۔ او مائی ڈیئر، نو پلیز پلیز۔ چوروں کا بادشاہ، دوائی لے آئے بابا، دھندا ٹھنڈا تھا، دوائی لینے میں دیر ہو گئی بابا۔ بابا یہ اپن کا انسپیکٹر صاحب ہے، یہ اپن کو اپن کا بھائی سمجھ کے آپ کو دیکھنے آیا۔ بڑی مہربانی، بیٹھیے نا صاحب۔ کہاں رہتے ہو تم لوگ؟ صاحب اپن مچھر کالونی کے پاس ایک چھوٹا سا بستی ہے، ادھر رہتا، سب جانتے اپن کو در، صرف نام یاد رکھنا بابا۔ یہ گساخی جواب ہے اس ظلم اور تباہی کا جو تم ان بے گناہ معذور اور غریبوں کے گھر میں مچا کر آئی ہو۔ آج سے سونے کی سمگلنگ بند، کلب بند، باقی کام ہماری آرگنائزیشن اسی طرح جاری رکھے گی۔ آج کے بعد اس آرگنائزیشن کا ہر فرد اس ملک کے لیے ہی جیے گا اور اسی ملک کے لیے مرے گا، اور اس ملک کے دشمنوں کو زندہ نہیں چھوڑے گا۔ All crew members attention, prepare for move, action station, ready to sail out, move! اس سمندر کے سینے پہ دوڑنے والی جرم کی کوئی موج شہباز خان کی نظر سے بچ کر نہیں جا سکتی۔ حرام کمائی کھاندیاں کھاندیاں تہاڈے وال چرچے ہو گئے، تحت پیر کمل لگ پئے نے، پرتیاں دیاں عزتاں دا مل وڈیاں تہاڈے دل کدی نہیں کمبے۔ تصویر دے ٹکڑیاں دی گل کر رہی ہے، جس روپ وچ میں تینوں دیکھا ہے دل کرتا ہے تیرے جسم دے ٹوٹے ٹوٹے کر دیاں۔ جا چلی جائے تو اینے چھوٹے جائے کم لے، اینی بڑی رشوت، ایس بات دا ثبوت ہے کہ تیرا ہر پیسہ ناجائز، تیرے پتر ناجائز، حتیٰ کہ تو وی ناجائز۔ تیرے نال ناگرا ہے ناگرا، تے تو راہ دا ایجنٹ ہے، تو ادھر مسجدہ ٹائیاں تے ناگرا نے ادھر مندر ٹائیاں، ایک ادھر دا کتا تے تو ادھر دا کافر، دو وے میری قوم دے وی دشمن تے میرے کعبے دے وی دشمن۔ سنو، اینو اینا مارو، اینا مارو کہ رام رام کردا رام ہو جائے۔ شادی تو میں زندگی میں تقریباً ایک بار ہی کروں گا۔ اور ایک کس کے ساتھ؟ میں نے اسے 2 بار دیکھا ہے، ہری بولی، ایک بار ہوٹل کی لفٹ میں،
दूसरी बार शिपर। इजहार काजी का ताल्लुक एक मजहबी दीनदार घराने से था, जहां शोबिस को अच्छी निगाह से नहीं देखा जाता था। लेकिन जब पहली बार इजहार काजी को हादसाती तौर पर अदाकारी की ऑफर हुई, तो उन्होंने वालिदैन की बाकायदा इजाजत से इस शोबे को इख्तियार किया। इब्तिदा में वो कई साल तक मुलाजमत और अदाकारी के प्रोफेशन को साथ लेकर चलते रहे, लेकिन फिर जब फिल्म इंडस्ट्री में उनकी मसरूफियात बढ़ गईं, तो उन्होंने स्टील मिल की जॉब छोड़कर फिल्म इंडस्ट्री से वाबस्तगी का हतमी फैसला कर लिया। उन दिनों स्टील मिल के चेयरमैन हक नवाज साहब हुआ करते थे, जिन्होंने इजहार काजी को बेहद सपोर्ट किया और उन्हें मुलाजमत न छोड़ने का मशवरा भी दिया। ताहम फिल्मी मसरूफियात बढ़ने और लाहौर में मुस्तकिल क़याम के बायस वो स्टील मिल की जॉब जारी नहीं रख सकते थे। इजहार काजी मरहूम की पैदाइश 15 सितंबर 1957 को कराची में हुई। उनका असल नाम काजी इजहार अहमद था, जबकि उनके वालिद काजी कबूल अहमद पुलिस डिपार्टमेंट में मुलाजमत करते थे। इजहार काजी मरहूम अपने 6 भाइयों और 2 बहनों में तीसरे नंबर पर थे। उनके आबा व अजदाद इलाहाबाद से हिजरत करके पाकिस्तान आए थे। दिलचस्प बात यह है कि इजहार काजी को करियर की इब्तदा में बॉलीवुड स्टार अमिताभ बच्चन से हैरत अंगेज मुशाबहत की वजह से पजीराई मिली, और ख़ुद अमिताभ का ताल्लुक भी इलाहाबाद से है। इन दोनों स्टार्स में ये कदर भी मुश्तरक है कि दोनों ने गुलुकारी की भी कोशिश की और इन दोनों स्टार्स के गानों की एल्बम्स भी रिलीज़ हो चुकी हैं। इजहार काजी ने जिन दिनों पीटीवी पर अपना करियर स्टार्ट किया था, उसी ज़माने में मौसीकार मुजाहिद हुसैन ने उनकी आवाज़ में एक म्यूज़िक शो यंग तरंग के लिए कुछ गाने रिकॉर्ड करवाए थे। कुछ अरसे बाद इन्हीं मुजाहिद हुसैन की मौसीकी में इजहार काजी मरहूम का पहला म्यूज़िक एल्बम लॉन्च किया गया। यह एल्बम मशहूर म्यूज़िक कंपनी EMI ने 1983 में रिलीज़ किया। इजहार काजी ने चंद फिल्मों में बतौर प्लेबैक सिंगर भी गाया। 90 की दहाई में निजी चैनल NTM के एक म्यूज़िक शो स्टार साउंड के लिए भी उन्होंने चंद गाने रिकॉर्ड करवाए, जो उन्हीं पर फिल्माए गए। लेकिन म्यूज़िक को इन्होंने सिर्फ शौक की हद तक ही तरजीह दी। इजहार काजी के वालिद चूँकि महकमा पुलिस में मुलाजिम थे और लियारी के इलाके बगदादी के पुलिस क्वार्टर्स में मुकीम थे, लिहाजा प्राइमरी और सेकेंडरी इन्होंने लियारी के ही मकामी गवर्नमेंट स्कूल से किया। इजहार काजी ने हाजी अब्दुल्ला हारून सेकेंडरी स्कूल लियारी से मैट्रिक किया। बाद अज़ां सिंध मुस्लिम कॉलेज से फर्स्ट डिवीज़न में BA की डिग्री हासिल करने के बाद कराची यूनिवर्सिटी से MA इकोनॉमिक्स किया। वकालत के शौक में इन्होंने मास्टर डिग्री के बाद सिंध मुस्लिम लॉ कॉलेज से LLB की डिग्री भी हासिल की। आला तालीम के हुसूल के साथ साथ इजहार काजी मरहूम स्पोर्ट्स और दीगर गैर निसाबी सरगर्मियों में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे। वो कॉलेज मैगजीन के एडिटर थे, जबकि कॉलेज की वॉलीबॉल टीम के कैप्टन भी रहे। इन्होंने तवील अरसे तक मुस्लिम जिमखाना की क्रिकेट टीम से कई मैचेस खेले। इस टीम में उनके साथ फर्स्ट क्लास प्लेयर जावेद मियादाद, उनके भाई बशीर मियादाद और हारून रशीद भी खेलते थे। गाने का शौक उन्हें कॉलेज लाइफ से ही था। उनकी पहली परफॉर्मेंस रेडियो पाकिस्तान कराची के एक मकबूल प्रोग्राम बज़्मे तलबा के लिए थी, जिसमें उन्होंने अपनी आवाज़ का जादू जगाया। तालीम मुकम्मल करते ही वो स्टील मिल में मुलाजिम हो गए और एडमिन मैनेजर से तरक्की पाकर इंडस्ट्रियल रिलेशन ऑफिसर के ओहदे तक पहुँचे। स्टील मिल में मुलाजमत के दौरान ही इदारे के मुलाजमीन के लिए स्टेज किया गया इस्लाही ड्रामा निशान मंजिल में उन्होंने एक किरदार निभाया। इस ड्रामे की राइटर फातिमा सुरैया बजिया और डायरेक्टर सैयद फुरकान हैदर थे। इस प्ले में इजहार काजी को महमूद अली, आबा सिकंदर और इशरत हाशमी जैसे मंझे हुए अदाकारों के मुकाबले अदाकारी का मौका मिला। उस ड्रामे में इजहार काजी की बर्जस्ता अदाकारी ने फातिमा सुरैया बजिया को इस कदर मुतासर किया कि वो उन्हें PTV स्टेशन ले गई और उन्हें मुख्तलिफ प्रोड्यूसर्स से मुतारफ करवाया।
इजहार काजी का पहला टीवी ड्रामा पी टी वी कराची की मशहूर इस्लाही सीरीज दायरा के सिलसिले का एक खेल थकन था, जो 17 जून 1983 को नशर किया गया। इस खेल के बाद उनके चंद मजीद ड्रामे भी मकबूल हुए, जिनमें ज़ादेरा और मेरे भी हैं कुछ ख्वाब नुमाया हैं। इजहार काजी को सही मानों में ब्रेक देने वाला सीरियल डायरेक्टर हैदर इमाम रिजवी का अना था, जिसकी राइटर फातिमा सुरैया बजिया थी। इस सीरियल में उनकी हीरोइन महरीन इलाही थी। ये रीमा किसके साथ गई है? मेरे साथ। अब इसको दोस्त तरह कमाल। मुझे इसका इस तरह लड़कों के साथ फिरना पसंद नहीं है। इस शहर में बहुत सारे लोग हैं जिनसे मैंने बगैर ये नाम के बारे में राय कायम कर सकता हूँ, लेकिन इतना बता दूं मैं तुम्हारी शादी वहां नहीं होने दूंगा। विकी विकी हाँ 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 विकी मैंने सनी को ख्वाब में देखा था। अना की मकबूलियत सरहद पार तक पहुंची और इजहार काजी को सबसे पहली फिल्म की ऑफर भी सरहद पार से हुई। बॉलीवुड के मशहूर डायरेक्टर प्रकाश मेहरा, जो अमिताभ बच्चन के लिए जंजीर, मुकद्दर का सिकंदर, लावारिस, शराबी और नमक हलाल जैसी फिल्में दे चुके थे, उन दिनों अमिताभ से इख्तिलाफात की बुनियाद पर उन्होंने उनके हमशक्ल इजहार काजी को बॉलीवुड आने की पेशकश की। ये ऑफर उन तक मशहूर टीवी अदाकार सलीम नासिर मरहूम के तवस्सुत से पहुंची, लेकिन इजहार काजी अपनी मुलाजमत छोड़कर भारत जाने के खिलाफ थे। उनकी फैमिली भी इसके हक में ना थी। यूं वो बॉलीवुड का हिस्सा बनते बनते रह गए। ड्रामा सीरियल अना की मकबूलियत ने उन्हें रातों रात स्टार बना दिया था, जिसके बाद उन पर फिल्मों की बारिश होने लगी, लेकिन उन्होंने इब्तिदा में फिल्मों के लिए साफ इनकार कर दिया। हसन अस्करी की दो फिल्में तलाश और सोने की तलाश के अलावा जावेद फाजिल की हिसाब समेत मुतअद्दिद ऑफर्स के जवाब में उन्होंने इनकार कर दिया। दिलचस्प बात यह है कि उनकी छोड़ी हुई फिल्में नदीम, शफी मोहम्मद और इस्माइल शाह ने साइन कर ली, लेकिन ये तमाम फिल्में नाकाम हो गईं और ख़ुद इजहार काजी ने जो पहली फिल्म साइन की वो अदाकार जावेद शेख की अदम दस्तियाबी की वजह से उन्हें मिली, जो कि सुपरहिट हो गई। इत्तेफाकन अदाकारी की तरफ आने वाले इजहार काजी मरहूम को पहली फिल्म मिलने का वाकया भी बड़ा दिलचस्प है। हिदायतकार नज़र शबाब श्रीलंका में एक फिल्म रूबी की फिल्म बंदी के लिए यूनिट लेकर पहुंचे हुए थे, लेकिन उनकी फिल्म का हीरो जावेद शेख अपनी दूसरी बेगम सलमा आगा के नरगे में था। मजबूरन नज़र शबाब ने अपनी फिल्म के प्रोड्यूसर सतीश आनंद को आगाह किया कि वो कोई दूसरा इंतज़ाम करें। एवरेडी पिक्चर्स के सतीश आनंद ड्रामा सीरियल अना की मकबूलियत देख चुके थे। उन्होंने फुलफौर फातिमा सुरैया बजिया से कहा कि वो अना के हीरो इजहार काजी को इस फिल्म में काम करने के लिए राजी करें। इजहार काजी पहले तो हिचकिचाए, क्योंकि वो फिल्मों में अदाकारी की हरगिज ख्वाहिश नहीं रखते थे, लेकिन फिर बजिया और दोस्तों के समझाने पर वो ये फिल्म करने पर आमादा हो गए और कराची से सीधा श्रीलंका रवाना हो गए, जहां रूबी का यूनिट पहले से शूटिंग के लिए तैयार था। इस फिल्म में इनके मुकाबल दो श्रीलंकन हीरोइन सबीता और गीता कुमारी कास्ट की गई थी। दीगर एक्टर्स में शफी मोहम्मद, मुस्तफ़ा कुरैशी, सकीना सम्मो और रंगीला शामिल थे। रूबी श्रीलंका और पाकिस्तान की मुश्तरका प्रोडक्शन थी। ये फिल्म 18 अप्रैल 1986 को रिलीज़ हुई और गोल्डन जूबली हिट साबित हुई। इस फिल्म की रिलीज़ से कबल ही इजहार काजी 6 फिल्मों में साइन हो चुके थे। रूबी की शूटिंग से फारग होते ही उन्हें सतीश आनंद ने थाईलैंड पहुंचने का कहा, जहां एक और फिल्म का यूनिट जावेद शेख का इंतज़ार करते करते थक चुका था। हिदायतकार जान मोहम्मद की फिल्म बैंकॉक के चोर में भी इजहार काजी से कबल जावेद शेख काम कर रहे थे, लेकिन उनकी अदम दस्तियाबी के बायस ये फिल्म भी इजहार काजी को मिल गई। बैंकॉक के चोर में इजहार काजी ने एक पुलिस ऑफिसर रॉकी का किरदार अदा किया। इस फिल्म में भी उनकी हीरोइन श्रीलंकन अदाकारा सबीता थी। दीगर कास्ट में शिवा, मुस्तफ़ा कुरैशी, रंगीला और हुमायूं कुरैशी थे। ये फिल्म 19 जून 1986 को रिलीज़ हुई।
करियर के पहले ही बरस दो सुपरहिट फिल्मों ने इजहार काजी को फिल्म इंडस्ट्री का उभरता सुपरस्टार साबित कर दिया। बैंकॉक के चोर की जबरदस्त कामयाबी के बाद वो रेगुलर डायरेक्टर जान मोहम्मद के कैंप में जगह बनाने में कामयाब हो गए और फिर कई साल तक उनकी जोड़ी बॉक्स ऑफिस पर राज करती रही। जावेद शेख की फिल्मों में उनकी जगह कास्ट होकर कामयाब होने की वजह से दोनों अदाकारों में एक खामोश सर्द जंग का भी आगाज हो गया, जिसे फिल्म साजों ने स्क्रीन पर भी खूब कैश कराया। इन दोनों अदाकारों के परस्तार उन्हें एक दूसरे के मुकाबल देखकर पुरजोश हो जाते थे। इसका एक मुजाहरा जावेद शेख और इजहार काजी की मुश्तरका फिल्म यादगार की कराची के प्रिंस सिनेमा पर नुमाइश के दौरान भी देखने में आया, जब दोनों अदाकारों के परस्तार नारेबाजी करते हुए इस कदर मुश्तइल हो गए कि हालात काबू में लाने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस को तलब करना पड़ गया। जावेद शेख और इजहार काजी पहली बार फिल्म एक जान है हम में मद्दे मुकाबल आए, जिसके बाद उनकी मुश्तरका फिल्मों में फूलन देवी, बारिश, चोरों का दुश्मन, तीन यक्के तीन छक्के, लाहौरी बदमाश, बख्तावर, जमाना और दहशतगर्द शामिल हैं। सिल्वर स्क्रीन के दो बड़े स्टार्स की ये राइवलरी राज कपूर, दिलीप कुमार, वहीद मुराद नदीम और सुल्तान राही मुस्तफा कुरैशी की तरह जेर बहस रही। रूबी और बैंकॉक के चोर की कामयाबी के बाद अगले बरस 1987 में इजहार काजी की रिलीज होने वाली तीसरी फिल्म लव इन नेपाल थी, जिसमें इन्होंने यंग टू ओल्ड किरदार कबूल करके फिल्मी नकादों को अंगुश्त बदंदा कर दिया। इस फिल्म में उनके मुकाबल शबनम और नेपाली अदाकारा सुषमा शाही बतौर हीरोइन कास्ट की गई थी। ये नेपाल, बांग्लादेश और पाकिस्तान की मुश्तरका प्रोडक्शन थी। फिल्म साज और हिदायतकार जान मोहम्मद के साथ मनीला की बिजलियां भी सुपरहिट रही। इस फिल्म में इजहार काजी की हीरोइन एक बार फिर सबीता थी। इसी बरस वो पहली बार लाचा कुर्ता पहनकर अंजुमन के मुकाबल दुलारी में पंजाबी बोलते भी नजर आए। ये उनकी पहली पंजाबी फिल्म थी जिसके डायरेक्टर हैदर चौधरी थे। इस फिल्म की कामयाबी ने उन्हें हैदर चौधरी कैंप में भी इन कर दिया, जो उस जमाने में पंजाबी फिल्मों के सबसे कामयाब हिदायतकार माने जाते थे। दुलारी की कास्ट में सुल्तान राही, इस्माइल शाह, फिरदौस, नगमा, बहार बेगम और हुमायूं कुरैशी जैसे सितारे भी मौजूद थे। ये फिल्म कराची सर्किट में सिल्वर जुबली जबकि पंजाब में प्लैटिनम जुबली हिट साबित हुई। उसी बरस इजहार काजी की दीगर फिल्मों में हिम्मत वाला, निजात और मेरा इंसाफ ने भी उनकी बॉक्स ऑफिस पोजीशन को मजीद इस्तेहकाम दिया। मेरा इंसाफ उनकी पहली फिल्म थी जो कराची की प्रोडक्शन थी और इस फिल्म की तमाम तर फिल्म बंदी भी कराची में हुई। इजहार काजी के फिल्मी करियर के हवाले से ये बात भी दिलचस्प है कि उनकी इब्तदाई चार फिल्मों की शूटिंग बैरून मुल्क हुई। तब तक उन्होंने लाहौर की फिल्म नगरी में कदम तक नहीं रखा था। जिस फिल्म के लिए इजहार काजी ने पहली बार लाहौर के एवेन्यू स्टूडियोज में कदम रखा वो हिदायतकार हसन अस्करी की फिल्म निजात थी, जो रिलीज के एतबार से उनकी सातवीं फिल्म कहलाई। इसी दौरान उन्होंने कराची आकर पीटीवी के लिए कासिम जलाली का एक सीरियल गर्दिश भी किया, जिसमें उनके मुकाबल रूही बानो हीरोइन थी। करियर की इब्तिदा में उन्हें बॉलीवुड सुपरस्टार अमिताभ बच्चन से मुशाबहत की वजह से एंग्री यंग मैन किरदारों में ही कास्ट किया गया और इजहार काजी पर इसकी छाप भी लग गई, लेकिन फिर धीरे धीरे इन्होंने पंजाबी फिल्मों में काम करके इस इमेज को तोड़ डाला और अपनी जुदागाना शनाख्त बनाई। मौत तेरे सामने, ते मलिकल मौत तेरे सिर पे, ते तेरी मौत दे वारंट मेरी जेब विच, जे अपने साथियों दे ना पते दस के नागरा दे खिलाफ बयान दे देवे, तेनु मारन के बजाय बॉर्डर दे उस पार भिजवाया जा सकता है। मर गया कामरान।
जिंदा है तो सिर्फ इंतकाम। मैं ही वो पागल था, मैं ही वो दीवाना था जो दुनिया में दोस्ती के रिश्ते को यादगार बनाने के लिए हर सुबह अदालत के दरवाजे पे खड़े होकर तुम्हारा इंतजार करता था। हमारी वकालत का गाउन तैयार करवाओ। एक मुद्दत के बाद फिर हमने जंजुआ जैसे मुल्क के दलालों के खिलाफ जंग करने का फैसला कर लिया है। कोई भी मुजरिम मुझसे बचकर जा नहीं सकता, इसलिए कि मैं पुलिस वाला हूं जरा मुख्तलिफ किस्म का। इंतजार, जिंदगी दा दूसरा नाम इंतजार ही है। ऐथे हर कोई किसे ना किसे दा इंतजार कर रहा है। प्यार सारे कर देने पर है कोई नहीं दसदा के है शकी है। मेरा ख्याल है कि जदे तू इतनी पहल हुई सी वो साढ़े जहा कोई पागल ही सी। 1988 इजहार काजी के करियर का तीसरा बरस था जिसमें इन्हें तवातुर से टाइटल रोल्स मिलना शुरू हुए। इस बरस उनकी रिलीज होने वाली फिल्मों की तादाद 6 रही, जिनमें चोरों का बादशाह, बागी हसीना, हुकूमत, अल्लाहदाद, नूरी और बर्दाश्त शामिल थी। चोरों का बादशाह के प्रोड्यूसर और डायरेक्टर जान मोहम्मद थे। ये फिल्म ईद उल फित्र पर रिलीज हुई और सुपरहिट साबित हुई। इस जोड़ी की कामयाबी और केमिस्ट्री का इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि जान मोहम्मद और इजहार काजी ने मुश्तरक तौर पर 7 फिल्मों में साथ काम किया और उनकी तमाम फिल्में सुपरहिट रहीं। बैंकॉक के चोर, मनीला की बिजलियां, मनीला के जाबाज, चोरों का बादशाह, रूप की रानी, आलमी जासूस और 3 यक्के 3 छक्के इस जोड़ी की मुश्तरक फिल्में हैं। 1988 की ईद उल फित्र पर इजहार काजी की फिल्म चोरों का बादशाह कामयाब रही, जबकि ईद उल अज़हा पर उनकी बयक वक्त 3 फिल्में बॉक्स ऑफिस की जीनत बनी, जिनमें मसूद बट की अल्लाहदाद, हैदर चौधरी की बर्दाश्त और नजर शबाब की बागी हसीना शामिल थी। 1979 में इजहार काजी की 7 फिल्में, एक जान है हम, दुश्मनों के दुश्मन, रूप की रानी, मनीला के जाबाज, बारिश, फूलन देवी और रखवाला रिलीज हुई। इनमें सिर्फ फूलन देवी और रखवाला बॉक्स ऑफिस पर कदरे नर्म गई, जबकि दीगर 5 फिल्मों ने जबरदस्त बिजनेस किया। इजहार काजी की जोड़ी जिन हीरोइंस के साथ मकबूल हुई उनमें सरे फहरिस्त बाबरा शरीफ का नाम आता है। बाबरा के हमरा उनकी पहली फिल्म मेरा इंसाफ कामयाबी से हमकनार हुई, जिसके बाद बागी हसीना, बारिश, दुश्मनों के दुश्मन, रूप की रानी, काला पानी, आखिरी शिकार और घायल में दोनों स्टार्स की स्क्रीन केमिस्ट्री वाज़े महसूस की गई। बाबरा के बाद इनकी जोड़ी सबीता और नादरा के साथ भी पसंद की गई। इजहार काजी का पेयर कविता, अंजुमन, रीमा, सायमा, गौरी, मधिया शाह और नीली के साथ भी बेहद कामयाब रहा। ताहम तादाद के एतबार से वो रीमा के मुकाबिल सबसे ज्यादा फिल्मों में हीरो आए। इस जोड़ी की मुश्तरका फिल्मों की तादाद 14 है, जिनमें दहशतगर्द, इश्क जिंदाबाद, बेताज बादशाह, डाकू चोर सिपाही, गुंडा, गुज्जर बादशाह, जंगल का कानून, गब्बर सिंह, सखी बादशाह, फौजा, औलाद की कसम, देवर दीवाने, दुश्मन दा खड़ाक और किंग मेकर शामिल हैं। रीमा के बाद सायमा के साथ उनकी जोड़ी 7 फिल्मों में बनी। इन फिल्मों में वतन के रखवाले, 3 यक्के 3 छक्के, बख्तावर, अब्दुल्ला द ग्रेट, यादगार, काला राज और दामन और चिंगारी शामिल हैं। नीली के मुकाबिल वो इंसानियत के दुश्मन, जमाना, आन, पजेरो ग्रुप और मर्द जीने नहीं देते में हीरो आए। मदिया शाह के साथ खान बहादुर, सनम बेवफा, जमीन आसमान, मच जेल और इश्तिहारी मुजरिम इस जोड़ी की मुश्तरका फिल्में हैं। उन्नीस
1990 में इजहार काजी की रिलीज होने वाली फिल्मों की तादाद 9 रही। इनमें इंसानियत के दुश्मन, गवर्नर, डाकू हसीना, मंगा, लीडर, कालापानी, चोरों का दुश्मन, जंगी और नंबर 1 शामिल थी। उस बरस इजहार काजी की सबसे कामयाब फिल्म इंसानियत के दुश्मन ने कराची में गोल्डन जुबली जबकि लाहौर में सिल्वर जुबली मुकम्मल की। 1991 में इजहार काजी की रिलीज होने वाली फिल्में आखिरी शिकार, आलमी जासूस, वतन के रखवाले, 3 1 3 छक्के, चिराग बाली, लाहौरी बदमाश और बख्तावर थी। फिल्म चिराग बाली में बेहतरीन किरदार निगारी पर उन्हें सरकारी सतह पर मुनक्किद होने वाले नेशनल फिल्म अवार्ड से भी नवाजा गया, जबकि फिल्म बख्तावर में भी बेहतरीन किरदार निगारी पर मुआविन अदाकार के निगार अवार्ड से सरफराज किया गया। 1992 में इजहार काजी 7 फिल्मों में जलवागर हुए। इनमें दहशतगर्द, सुहागरात, अब्दुल्ला दी ग्रेट, हीरो, गॉडफादर, इश्क जिंदाबाद और हिजरत शामिल थी। इस साल वो फिल्म हीरो के लिए बेहतरीन मुआविन अदाकार का निगार अवार्ड हासिल करने में कामयाब हुए। उसी बरस मारूफ मुसन्निफ और हिदायतकार सैयद नूर ने प्राइवेट टीवी चैनल NTM के लिए एक टेलीफिल्म जख्म के नाम से प्रोड्यूस की, जिसमें इजहार काजी को हीरो लिया। ये टेलीफिल्म 5/7 में नशर की गई और बेहद मकबूल हुई। 1993 में इजहार काजी की रिलीज होने वाली फिल्मों में सपनी, नागन सपेरा, बेताज बादशाह, डाकू चोर सिपाही, यादगार, हुंडा, जन्नत, जमाना और आन शामिल थी। इन तमाम फिल्मों में वो मुख्तलिफ नौइयत के किरदारों में नजर आए। मसलन नागन सपेरा में उन्होंने शीशनाग का किरदार अदा किया। यादगार में वो एक डॉन के रोल में दिखाई दिए। हसन अस्करी की फिल्म आन में वो एक कबायली सरदार के रूप में स्क्रीन पर खूब जचे। इजहार काजी के करियर का नाकदाना जायजा लिया जाए तो ये देखने को मिलता है कि उन्होंने कभी भी रवायती हीरो वाले किरदारों को तरजीह नहीं दी, बल्कि ज्यादातर चैलेंजिंग किरदार करना कबूल किए। यही वजह है कि मुख्तसर करियर में भी उनके क्रेडिट पर ऐसी बेमिसाल फिल्में और किरदार दर्ज हुए जो बाज अदाकारों को तवील अरसा काम करने के बाद भी नसीब ना हुआ। 1994 उनके करियर का एक और मसरूफ साल रहा। उस साल इजहार काजी की रिलीज होने वाली फिल्मों में खान बहादुर, सनम बेवफा, गुजर बादशाह, सरकटा इंसान, जमीन आसमान, मच जेल, पजेरो ग्रुप और लैला शामिल थी। एक तरफ वो जहां सुल्तान राही के हमरा पंजाबी सिनेमा की जरूरत बन गए थे तो दूसरी जानब उर्दू फिल्मों में भी उन्हें कामयाबी की जमानत समझा जाता था। उस साल इजहार काजी की सबसे कामयाब फिल्म सरकटा इंसान थी, जिसके डायरेक्टर सईद रिजवी थे। ये पाकिस्तान में बनने वाली पहली हॉरर साइंस फिक्शन फिल्म थी। 1995 में इजहार काजी की रिलीज होने वाली फिल्मों में खजाना, जंगल का कानून, द मस्त कलंदर, गब्बर सिंह, गोल्डन गर्ल, इश्तिहारी मुजरिम शामिल थी। हसन अस्करी की फिल्म खजाना में इजहार काजी ने यंग टू ओल्ड किरदार अदा किया। किरदार निगारी के हवाले से ये उनके फनी करियर की एक बड़ी फिल्म मानी जाती है। इस फिल्म में नवाब वजाहत मिर्जा के किरदार में उन्होंने अपनी परफॉर्मेंस का ऐसा सिक्का जमाया कि नाकदीन ने इस किरदार निगारी को मोहम्मद अली और दिलीप कुमार के हमपल्ला करार दिया। दरहकीकत इजहार काजी की सलाहियतों का जिन हिदायतकारों ने इदराक किया, इनमें डायरेक्टर जान मोहम्मद के बाद हसन अस्करी का नाम नुमाया है, जिन्होंने निजात, अब्दुल्ला दी ग्रेट, खजाना और आन जैसी फिल्मों में उन्हें मुनफरिद किरदारों में कास्ट किया। हसन अस्करी और जान मोहम्मद के अलावा इजहार काजी ने जिन डायरेक्टर्स के साथ ज़्यादा हिट फिल्में दी, इनमें हैदर चौधरी, हसनैन, मसूद भट्ट, इदरीस खान, अल्ताफ हुसैन, इकबाल काश्मीरी नुमाया है। 1996 में इजहार काजी की 4 फिल्में सखी बादशाह, तू चीज़ बड़ी है मस्त मस्त, फौजा और आलमी गुंडे रिलीज हुई। इनमें मसूद भट्ट की पंजाबी फिल्म सखी बादशाह जबरदस्त बिजनेस करते हुए डायमंड जुबली से हमकनार हुई। सखी बादशाह सुल्तान राही मरहूम की आखिरी फिल्म है जो उनके इंतकाल के बाद रिलीज हुई।
चिराग बाली के बाद हिदायतकार मसूद भट्ट उस फिल्म में भी सुल्तान राही और इजहार काजी की जोड़ी को बेहतरीन अंदाज में मद्देमुकाबिल लाए। 1997 में इजहार काजी की 7 फिल्में रिलीज हुई, इनमें औलाद की कसम, काला राज, मर्द जीने नहीं देते, देवर दीवाने, दुश्मन द खड़ा, घायल और काले नाग शामिल थे। सुल्तान राही के इंतकाल के बाद पंजाबी फिल्मों के हिदायतकारों ने इजहार काजी को मरकजी किरदारों में कास्ट करना शुरू कर दिया था, लेकिन इजहार काजी ने जब ये देखा कि उन पर मखसूस किस्म के किरदारों की छाप लग रही है तो उन्होंने फिल्मसाजों को इनकार में ही आफियत समझी। इसका नतीजा ये निकला कि इनकी फिल्मों की तादाद कम होने लगी। दूसरी जानब उर्दू फिल्मों की प्रोडक्शन ना होने के बराबर थी, चुनाचे इजहार काजी की मसरूफियात महदूद हो गई और फिर जल्द ही वो वापस कराची शिफ्ट हो गए। 1998 में इजहार काजी की सिर्फ 2 फिल्में किंग मेकर और हथियार रिलीज हुई। 1999 में भी इजहार काजी की 2 फिल्में हवा की बेटी और दुनिया से क्या डरना रिलीज हुई। दुनिया से क्या डरना के लिए उन्हें बेहतरीन अदाकार का नेशनल फिल्म अवार्ड दिया गया। अम्बर, अम्बर, मेरा बच्चा, तो कहते थे कि बाबुल का घर नहीं छोड़ के जाऊंगे, तो क्यों छोड़ के चली गई बाबुल के घर को? बोल बेटा, बोलना, बोलते क्यों नहीं? देखो क्या हुआ, ये क्या हुआ? देखो मेरा सब कुछ बर्बाद हो गया, मेरा सब कुछ लूट गया इंस्पेक्टर। देखो, पता नहीं किन सालिमों ने मेरे अपने मुझसे छीन लिए। देखो, वाह जय साहब वाह, क्या मतलब इंस्पेक्टर, क्या मतलब? आपकी सारी जिंदगी कानून में गुजरी है, आपसे अच्छी कत्ल की प्लानिंग और कौन कर सकता है? ना, घर भी आपका और कातिल भी आप, गिरफ्तार कर लो इसे। इजहार काजी ने मजमूई तौर पर 2 नेशनल फिल्म अवार्ड्स जबकि 3 निगार अवार्ड्स हासिल किए। इनके अलावा ग्रेजुएट, बोलान, मुसव्विर और दीगर अवार्ड्स से भी नवाजा गया। साल 2000 में वो एक पंजाबी फिल्म बाली जट्टी में नजर आए। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बेहद कामयाब रही। कि तुसी मेरे खून दे रिश्ते नहीं, मेरे खून दे दुश्मन हो। हौली बोलन नाल गल तोड़ी समझ च नहीं आती। मैं सिर्फ इन्ना कह लई आया, गोलियां चलान दा बल तोड़े कोलू मैनू बहुत आंदा है, निशाना भी मेरा तोड़े सब कोलो बहुत चंगा है, ते मेरे सीने विच दिल तोड़े सारे कोलो बहुत वड़ा है। मैं हमेशा गोली ललका के मारना, सुनो ओए, मैं ललकार के जा रहा कि हुन मेरे घर वल जा, मेरी इज्जत वल किसे ने अख चुक के भी देखा तो मैं अख नहीं जान कर जाऊंगा। 2004 में उनकी वाहिद फिल्म दामन और चिंगारी रिलीज हुई। 2005 में भी इजहार काजी की एक ही फिल्म परचम रिलीज हुई। ये वो दौर था जब इजहार काजी फिल्म इंडस्ट्री के हालात और गैर मयारी फिल्म साजी से नाला होकर इंडस्ट्री से तकरीबन किनारा कशी इख्तियार कर चुके थे। उस अरसे में उन्होंने खुद को कराची के टीवी ड्रामों में मसरूफ कर लिया। उनके चंद मकबूल सीरियल्स में कासिम जलाली की डायरेक्शन में गुनहगार और खुशबू, जबकि काजम पाशा की हिदायत में पानी पे नाम नुमाए हैं। उनकी आखिरी फिल्म एशिया के टाइगर्स थी।
जिसके डायरेक्टर जान मोहम्मद के साहबजादे जमशेद जान हैं। लेकिन ये फिल्म मुकम्मल होने में इस कदर ताखीर का शिकार हुई कि प्रोड्यूसर ने उसकी नुमाइश का इरादा ही मौखर कर दिया। वापस कराची शिफ्ट होने के बाद उन्होंने कुछ अरसे रियल इस्टेट के बिजनेस में भी किस्मत आजमाई, लेकिन जल्द ही वो इस काम से भी मायूस हो गए। इज़हार काजी ने रेडियो पर भी अपनी आवाज़ का जादू जगाया। रेडियो पाकिस्तान सियालकोट से उनका एक शो सियालकोट की आवाज़ बेहद मकबूल हुआ। ये प्रोग्राम 5 घंटे बराह रास्त नशर किया गया। इज़हार काजी जब कराची शिफ्ट हुए तो उस अरसे में कुछ टीवी कमर्शल्स भी किए। इज़हार काजी यूं तो एक मजहबी घराने से ताल्लुक़ रखते थे और सोम सलात की भी पाबंदी करते थे, लेकिन 90 की दहाई के वस्त में उनका रुझान दीनी तालीमात की तरफ ज़्यादा हो गया। लाहौर में उन्हें डॉक्टर मलिक ग़ुलाम मुर्तज़ा जैसे मजहबी स्कॉलर की सोहबत मैसर आई तो उनकी ज़िंदगी के मामूलात में नुमाया तब्दीली नज़र आने लगी। वो अपने अहबाब को दीन को समझने और सीखने की तलकीन करते नज़र आते थे। इज़हार काजी मरहूम की फैमिली में उनकी वाइफ नायला इज़हार MBBS डॉक्टर है और पाकिस्तान की मशहूर गायनेकोलॉजिस्ट है। उनकी 5 औलादों में 4 बेटियां हिबा, हिना, मलीहा, किन्जा और 1 बेटा इब्राहिम काजी है। इंतकाल से कबल वो अपने करीबी दोस्त जुनेद जमशेद के साथ मिलकर कुरान पाक की अंग्रेज़ी तफसीर पर भी काम कर रहे थे, मगर ज़िंदगी ने मोहलत न दी और फिल्म इंडस्ट्री का ये चमकता हुआ सितारा 24 दिसंबर 2007 की शब गुरूब हो गया। प्यार जिन